Assalamu alaikum, Pakistan. Welcome to LiveWire Digital Connect. This is your host, Ahmad Shaikh, Pakistan's digital data guy. Muhammad Ali, jo boxer hai, wo aksar kehta tha ki the hardest thing in the world is making your first million. Uske baad kaam kafi aasan ho jata hai. Agar aap Silicon Valley kabhi jayein, to aap dekhenge ki bahut sare aise entrepreneurs hain jinhone ek nahi 10 companies banayi aur phir is umeed mein hain ki ek aur company banayenge aur usko ek jagah pe leke jaake bechenge zarur. Wahan se experience, unki capabilities, uske experience ka koi sani nahi. But Pakistan mein, to actually find people who have actually created businesses and have actually taken them to the next level, wo bahut kam hai. So today's guest is actually Ahmad Haleem Khan Saab, who is actually the co-founder of Daraz, Kimu, and is currently the CEO of Cheetah.pk. He's one of the very few talented Pakistanis who've actually created something and put it to a certain level of standards. So Ahmad Saab, thank you for coming on my show, and we're very honored to have you today. Thank you so much. Ahmad Saab, I'm personally delighted because of the fact that bahut sare entrepreneurs mere shop mein aate hain aur wo koshish mein hote hain, lagan mein hote hain ki humne ji kuch banna hai. Aapne to ek kamal nahi kiya, do kamal nahi ki, bahut sare rang hain aapke naam pe. Aapne Kimo ka bhi startup chalaya, aap Daraz ke bhi CEO. To Masha, this is very exciting. If you could tell the viewers, and I have a lot of questions to ask you, because when I told my students and our fan following ki ji aap aa rahe hain to bahut sare sawal hain, but please do tell us ki how did this actually begin? How did you actually end up creating the greatest e-commerce platforms of Pakistan? Like every good story, there's a huge element of randomness and you know, luck to it. I'm sure log bahut se honge jo ke, you know, they plan their lives aur wo bilkul according to plan jaati hai. You know, mere liye it was very, very random. You know, Rocket Internet is a big global player in e-commerce, and they wanted to launch something in Pakistan. When I say something, I mean an e-commerce platform. So, you know, somehow we connected, and you know, they said ki ji Pakistan mein let's bring about the e-commerce revolution. So I joined hands with Rocket Internet. You know, they provided the funding, the expertise, and I set up the on ground you know, operations for them. So you know, humne you know, it was a good partnership ki ji local expertise or local context jo tha wo main provide karta tha, or you know, jo global knowledge or you know, the kya kehna chahiye uske, you know, the firepower wo dete the. And you know, aur usi tarah very humble beginnings ke sath humne ek venture socha aur usko humne start kiya. And then aahista aahista wo ek venture se do ventures ho gaye, do se teen ho gaye. You know, we ended up, I think, at the end of the day launching about 8 ventures with Rocket Internet in Pakistan, and then another you know, 7-8 all over Asia and Europe. मुझे लगता है सर आप हम्बल होते जा रहे हैं, बिकॉज स्टैट्स हमारे पास ये कहती हैं कि पाकिस्तान में ऐसे प्लेटफॉर्म्स को क्रिएट करना, बिल्डअप करना और फिर एक लेवल पे लेके जाना जहाँ पे बाकी सारे इकोसिस्टम आपको बेंचमार्क रखती है. सो दैट्स अ ह्यूज यू नो टैलेंट दैट यू हैव. तो आप थोड़ा सा हमें ये भी बताएं कि जब आप CEO बने एंड व्हेन यू एक्चुअली जॉइन Daraz, पहली आपकी कंपनी वो थी जो आपने बनाई, तो सर उसमें सिनेरियो ये है कि there was no e-commerce platform at that time, or agar tha to us level pe nahi tha. To kya wo vision aapne shuru se rakhi hui thi, ya was that something that you actually realized once you actually joined Daraz? Well, you know, interestingly enough, jo pehla humne venture launch kiya tha wo Azmalo tha, which was also an e-commerce platform. Wo fail ho gaya within the first 3-4 months, usko band karna pad gaya. Daraz was the second venture that we launched. तो विजन वॉज ऑलवेज टू बी द बिगेस्ट एंड द बेस्ट कि जी उसमें तो कोई कॉम्प्रोमाइज़ था ही नहीं. ई कॉमर्स क्योंकि वर्चुअल स्टोर होता है, बिकॉज ऑनलाइन होता है और कोई फिजिकल लिमिटेशन नहीं होती, तो ई कॉमर्स में यूजली वन बिग डोमिनेंट प्लेयर जो है ना वो मेजॉरिटी ऑफ द मार्केट कंट्रोल करता है, वर्सेज यू नो जो कन्वेंशनल रिटेल होता है, मतलब रेस्टोरेंट्स हो गए या शॉप्स होगी, दे विल ऑलवेज बी लोकलाइज्ड एंड यू नो हर एरिया की स्पेशलाइजेशन कुछ होती है, लेकिन ऑनलाइन यूजली वन पर्सन टेक्स ऑल होता है. तो इसलिए जब आप ऑनलाइन बिजनेस स्टार्ट करते हैं तो देयर इज यू कांट इवन इमेजिन कि जी आप
you know, ki you will go for second place. Tab wahi hota hai. Ahmad sahab, stats ye batati hain ki 68% of startups jo ki new tariffs mein jaate hain, new markets mein jaate hain, they fail. Either it's lack of experience, lack of vision, or they just don't have the, you know, the power to actually amalgamate all of the components. Is case mein Daraz is an amazing example, aur Kimu bhi, ki jahan pe success 100% tha, aapke paas log bhi aaye, cheezein bhi aap logon ne bechi. But what really actually started it? Was it the fact that it was just a volcano jo ki erupt hone wala tha, ya aapne ecosystem ko push kiya, ya pull methodology? Nahi sir, ye definitely isko push kiya gaya tha. E-commerce exist karta tha Pakistan mein, but very very small levels ke upar, you know. जो सबसे बड़ी वेबसाइट आई थिंक उस ज़माने में थी वो 200 ट्रांजैक्शंस या 100 ट्रांजैक्शंस करती होती थी. सो हमने जब स्टार्ट किया तो इट वाज कम्प्लीटली एलियन टू द पीपल कि यार ये क्या करना, क्या चाह रहे हैं और कैसे करना चाह रहे हैं. तो उस पे तो बहुत एफर्ट लगी थी, मार्केट को एजुकेट करना, ट्रस्ट बिल्ड करना. सो मार्केट जब हम कहते हैं तो नॉट ओनली बायर्स को कन्विंस करना बट सेलर्स को भी कन्विंस करना कि उस प्रोडक्ट हम तो कुछ नहीं बना रहे, हम तो सोर्स करते हैं और उसको आगे बेचते हैं. सो फॉर अस, यू नो, सोर्सिंग में भी मतलब अब नाइकी जैसे ब्रांड के पास जो और कहो कि जी हम दराज हैं और हमारे पास यू नो हम आपका प्रोडक्ट लिस्ट करना चाहते हैं, तो नाइकी आपको कहाँ लिफ्ट कराता है, राइट? सो शुरू में इट वॉज वेरी वेरी ट्रिकी. बट आहिस्ता अगर आप पूछें कि व्हाट हेल्प्ड, तो मनी हेल्प्ड. बिजनेसेस में अगर आपके पास मनी टू बर्न हो और आपके पास टाइम हो तो यू नो आप यू नो यू कैन ट्राई, यू कैन फेल, यू कैन पिवट, यू कैन ट्राई डिफरेंट थिंग्स. जैसे दराज जब स्टार्ट हुआ, दराज वाज सपोज टू बी जस्ट अ प्योरली फैशन पोर्टल, ठीक है जी, और वो भी हाई एंड फैशन. इफ़ यू लुक एट दराज टुडे, तो आई थिंक फैशन इज नाउ नॉट इवन द मेजॉरिटी holder in that. Anyway, where I've left Draz about 3 years ago, तो वहाँ मुझे recent नहीं पता कि क्या हो रहा है. But now, you know, वहाँ पर हर चीज़ मिलती है, pharmacy की चीज़ें मिलती हैं, electronics, everything is available. So it's become an everything store now. One stop shop. Pretty much. अहमद साहब, अच्छा नाज़रीन, एक चीज़ मैं आपको बताता चलूँ कि अहमद साहब जो है ना सिर्फ एंटरप्रेन्योर ही नहीं है, बट ही इज़ ऑल्सो अ स्पेशलिस्ट इन टीचिंग एंटरप्रेन्योरशिप. ही इज़ ऑल्सो अ विजिटिंग फैकल्टी एट लम्स एज वेल. सर, एक चीज़ आपने मुझे खुद भी सिखाई अभी बिफोर वी एक्चुअली बिगैन, एंड दिस वॉज समथिंग वेरी इंटरेस्टिंग जो मुझे नहीं पता था. वो अहमद साहब मुझे ये समझा रहे थे कि अहमद, वन एवर यू गो इन टू एन ईको सिस्टम, राइट, यू नीड टू लुक एट द लॉजिस्टिकल पॉइंट एज वेल, एंड दैट्स अ वेरी की कम्पोनेंट. तो सर, उसके बारे में हमें थोड़ा सा गाइडेंस दें, क्योंकि हमारे मुल्क में जब मैं बहुत सारे लोगों से भी मिलता हूँ, मेरा अपना भी बिजनेस कंसल्टेंसी फर्म है, और जब लोग ई कॉमर्स के ऊपर जाते हैं, प्रोडक्ट के ऊपर जाते हैं, वो ये लॉजिस्टिकल जो इशू है वो उसको कैटर नहीं कर पाते या अंडरस्टैंड नहीं कर पाते. तो प्लीज़ डू गाइड अस सर. जैसे अब ई कॉमर्स स्टोर आप देखते हैं तो उसमें यू नो द फर्स्ट स्टेप इज ऑलवेज सोर्सिंग, ठीक है जी, देन देयर सेलिंग, देन देयर फुलफिलमेंट, ठीक है ना, और फिर उसमें पेमेंट्स भी कहीं पे फिट इन करना होता है. सो पाकिस्तान में सोर्सिंग हमने कर ली, ठीक है जी, हमने यू नो सेलिंग, हमें मार्केटिंग करनी आ गई. जो हम यू नो जिस जहाँ पे वी यूज़ टू सफ़र वाज फुलफिलमेंट एंड पेमेंट्स, ठीक है. सो जब हमने चीते स्टार्ट किया तो उसका एम ये था कि जी हम हाउ डू वी सॉल्व द फुलफिलमेंट प्रॉब्लम, ठीक है जी. सो उसके लिए हमने फिर वी मेड चीते डॉट पी के, विच इज़ एसेंशली यू नो एन ई कॉमर्स स्टोर, बट वी हैव आर ओन फुलफिलमेंट. तो जो ऑनलाइन शॉपिंग होती है ना, उसमें दो पार्ट्स होते हैं. एक होती है इंस्टेंट ग्रेटिफिकेशन, ठीक है जी, जब आप दुकान से जाके चीज़ खरीदते हैं, आप खरीदते हैं, आपके पास आ जाती है, आप उसी वक्त खुश हो जाते हैं और आप घर चले जाते हैं, ठीक है जी. जो ऑनलाइन होता है, आपने आज ख़रीदी, 2-3 दिन का टाइम है, उसमें आपका माइंड चेंज हो जाए, आप बोर हो जाए, आप सोचें यार मैंने इतने ज़्यादा पैसे खर्च कर दिए हैं, वो यू नो ऑल ऑफ दोज थिंग्स स्टार्ट प्लेइंग योर माइंड, एंड देन यू हैव अ चांस टू कैंसिल. फिर जब वो चीज़ आती है, आपने वो कभी देखी नहीं होती, आपको देख के ना पसंद आए, इतने दिन गुजर जाते हैं, जो आप उस वक्त जिस फीलिंग से आपने ख़रीदी होती है, वो फीलिंग जब वो आपको चीज़ मिलती है, रेप्लिकेट करना बड़ा मुश्किल होता है. सो दैट इज़ वेयर फुलफिलमेंट कम्स इन, कि अगर आप जितनी जल्दी फुलफ़िल कर देना जो परचेज होती है, उतना आपका चांस ऑफ रिजेक्ट या चेंज ऑफ माइंड कम हो जाता है. सो इसीलिए फुलफिलमेंट इज़ अ वेरी वेरी की पार्ट. मतलब हम अमेज़ॉन और टाबाओ को यू नो एज रोल मॉडल्स लेके चलते हैं, एंड यू नो दे आर एक्सपर्ट्स इन फुलफिलमेंट, ठीक है जी. जो भी आप चीज़ ऑर्डर करें, यू नो विद इन अ डे, 2 डेज़ आपको वो चीज़ जिस कंडीशन में आपने ऑर्डर की होती है उसमें मिल जाती है. ना हो तो वो यू नो ले जाते हैं कि जी ठीक है, चेंज हो जाएगी, रिप्लेस हो जाएगी, कैंसिल हो जाएगा, कोई मसला नहीं.
So for us, building the fulfillment part is, you know, very, very important. And that is where we hope to drive the business. Kiar, agar fulfillment hamare paas hai, toh phir hum koi bhi cheez kahin se bhi utha ke kahin bhi pahuncha sakte hain. True. Nazreen, jo sir baat bata rahe hain, this is very important to know because stats bhi ye kehte hain ki 82% of e-commerce markets that stabilize over 3 to 5 years ki jo success story hai, wo yehi hai ki fulfillment jo hai, unhone continuously na sirf fulfill kiya hai, but customer expectations ko exceed bhi kiya hai. Sir, sara hamari ek viewer, wo baar baar ek sawal puchhi ki sir, ye jo fulfillment process hai, isme food market mein, thoda sa iske upar batayenge. Wo to product specific market hai. In the food industry, how do you classify fulfillment? Food mein ji, fulfillment is a bahut bahut mushkil kaam hai. Because jab aapko bhook lagi ho aur aapka khana time pe na pahunche, to jo sunni padti hai customer service walon ko, wo main matlab you know kafi unke sath sympathize karunga. But food is instant fulfillment, theek hai ji. Agar aapne phone order kiya hai, aap ek din, do din, teen din, char din wait kar lenge, you know, phone hi hai. Jab aapne khana order kiya hai na, to aapko within, you know, a certain short period of time aapko wo chahiye hi chahiye. So humne, again, you know, the reason humne food se start kiya, because hum apni fleet aur apni organization ko train karna chahte hain instant fulfillment mein, ki jab aap koi bhi cheez order kare, wo usi waqt pick ho aur usi waqt aapko deliver karte hain. So food is the best model, ki ji wo aapko train is tarah karta hai ki ji garam hone se pehle, balki kuch log to kehte hain pakne se pehle bhi pahunch jaye. So you know, we have to manage that. So sir, mujhe ye bada interesting, and I want to learn this from you as well, ki a gentleman who's actually created volumes of sales in product life cycles, aapne kapra bhi becha daraz pe kimo ke upar, aapne ghadiyan bhi bechi, food nahi becha, to how did you actually go into the food business? Because statistically ye hai ki jab aapke paas data hai sara aur aapko pata hai ki ji hamare platforms ke upar shirts zyada bikti hain ya clones zyada bikte hain, to you would think ki wo wala aadmi wo experience leke wahi cheez ko dobara karega. To aap to bilkul hi different ek platform pe chale gaye, and this is a question we would like to ask. So that's the interesting part, right? Food ki wajah ye thi ki हमने एक ऐसी चीज़ अब करना चाह रहे थे जिसमें, जिसको हम कहते हैं स्टिकीनेस, कि जी रिपीट बिजनेस हमें बार बार मिले, ठीक है जी. रिपीट बिजनेस से दो तीन फायदे होते हैं. एक तो कस्टमर लॉयल्टी बहुत बिल्ड होती है. एक आपको चांस मिल जाता है कि अगर कोई खुदा न खास्ता गलती हो जाए तो आप उसको करेक्ट कर लें, ठीक है जी. सो फूड इज़ समथिंग जो कि नॉट ओनली डेली कंजम्पशन, ये 3 times a day एटलीस्ट हर बंदा कंज्यूम करता है. सो स्टार्टिंग विद फूड, ये भी बड़ा एडवांटेज था कि जी इट इज़ समथिंग जो कि डेली आपके कंजम्पशन में आती है. इफ़ यू नो, सेल फोन आप ज़्यादा साल में एक दफ़ा ख़रीद लेते हैं, कपड़े वंस अ सीज़न ले लेते हैं, बट फूड एक ऐसी चीज़ है जो कि यू नो कि यू यू नो इट्स अ डेली कंजम्पशन आइटम. सो इसलिए हमने फूड के साथ स्टार्ट किया कि यार यू नो कस्टमर लॉयल्टी बिल्ड करने के लिए इट इज़ वन ऑफ द बेस्ट थिंग्स. नाज़रीन, जो सर सॉरी, एक और चीज़ थी, वो ये थी कि फूड में हमें इन्वेंट्री नहीं रखनी पड़ती, ठीक है ना. फूड आप ऑर्डर करते हैं किसी रेस्टोरेंट से, सो जो प्रोडक्ट की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है ना, वो आपको पता है कि अगर आपने हार्डीज़ का बर्गर ऑर्डर किया है या आपने जॉनी एंड जुगनू से उनका वैशी जिंगर ऑर्डर किया है, तो वो यू ट्रस्ट द वैशी जिंगर. यहाँ पे कोई और प्रोडक्ट हो तो उसकी क्वालिटी, उसकी वारंटी, वो सारी हमारे ज़िम्मे आ जाती है. फूड एक ऐसी चीज़ है जिसमें दैट रिमेन्स एज, ठीक है, स्पीड और डिलीवरी हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी थी, बट प्रोडक्ट की ओनरशिप जो है ना, वो हमारे पास नहीं आती, विच इज़ वेरी गुड फॉर अ स्टार्टअप. वरना अगर हमें वो भी ओनरशिप लेनी पड़े, फिर हमें जाकर रेस्टोरेंट्स को ट्रेन करना पड़ेगा कि यार खाना ऐसे बनाओ, ये करो, यू नो. सो वो हमने सोचा कि यार उसको अवॉइड करना एज अ फर्स्ट कैटेगरी. नाज़रीन, जो सर ने एक और पॉइंट बताया, सर दिस इज़ अमेजिंग लर्निंग फॉर मी एटलीस्ट. सो एक तो एलिमेंट ये है कि यू नीड टू लुक एट दी सप्लाई चेन वैल्यू सिस्टम. दूसरा जो सर ने बात की वो वेरी इंपॉर्टेंट है, राइट, क्योंकि डेटा भी यही कहता है कि वन यू एक्चुअली वर्क इन इको सिस्टम जहाँ पे रेपिटेशन आ जाए आइटम का, सो फूड इज़ समथिंग यू डीट एटलीस्ट 3 times a day, वेर एज एक सेल फोन जो है उसका लाइफ साइकिल 6 months to 8 months भी हो सकता है. सो यू आर एब्सोल्युटली राइट, और उसमें कस्टमर लॉयल्टी ब्रांडिंग भी आप कर लेते हैं. बट सर, इसमें एक एलिमेंट ये भी है, जिस तरह आप कह रहे थे कि इन्वेंटोरी तो नहीं है, बट देन यू आर ऑल्सो एट द रहम करम अब वो जो खाना बना रहे हैं, ठीक है, तो आप रिस्क भी तो ट्रांसफ़र कर रहे हैं ना. ये ज़रूरी नहीं है कि वहाँ पर देखें, अगर आप प्रोडक्ट कोई लेते हैं तो यू कैन एटलीस्ट यू नो कंट्रोल द क्वालिटी कंसिस्टेंसी. इसमें तो सर आप नहीं करते और नहीं कर सकते, तो व्हाट्स योर पर्सपेक्टिव ऑन दैट? सर अगेन, यू नो
a lot of retail jo hai na is about attributing ki yaar ye responsibility kiski hai. To agar to you know khana acha nahi hai ya late hua hai aur aap keh dein ki ji restaurant ne late kiya hai, to at least jo pura burden of kya kehte hain problem wo aapke upar nahi aata, wo share ho jata hai. Theek hai ji, not that hum unfairly ya kisi you know apne vendors ko you know target karate hain, but you know ek hota hai ki shared responsibility aa jati hai. Varna kya hota hai ki ji everything is your responsibility, so you're right ki ji thoda sa you know us tarah ka element aa jata hai, but you can actually at least assign ki yaar jo hamari galti hai wo hamari galti hai, jo hamari galti nahi hai wo unki hai. Theek hai, hum hi aapka masla. So for example, एक बहुत बड़ा होता है कि जी आपने ऑर्डर किया चिकन बर्गर बीफ बर्गर आ गया, ठीक है जी, अब कसूर तो वो रेस्टोरेंट का है क्योंकि हमने तो रेस्टोरेंट को यू नो सही रह, बट अब उसको रिप्लेस करना टू मेक श्योर आपको यार रिफंड देना, वो देन वी एक्ट एज द इंटरमीडियरी और यू नो कस्टमर सर्विस और सेटिस्फाइड कस्टमर इज आर नंबर वन एंड बिगेस्ट प्रायोरिटी, तो वो हम फाइट कस्टमर के लिए हम पूरी करते हैं. नाज़रीन, अब हम ब्रेक पे चलते हैं, उसके बाद हम आएंगे और सीखेंगे कि जी जो हमारे मुल्क में जो लोग हैं जो कि इस इकोसिस्टम में ऐड होना चाहते हैं वो अब अहमद साहब से सीखेंगे ब्रेक के बाद. वेलकम बैक नाज़रीन. सर, आपने कमाल किया है क्योंकि आपकी इस गुफ्तगू के बाद आई हैव अबाउट 10,000 पीपल जस्ट आस्किंग कि सर हमारा भी खाने की आइटम्स हैं, अब इसको आपके इकोसिस्टम पे कैसे लेके आएं. तो सर, उनके पांच छह सवाल बड़े इंटरेस्टिंग है. वो ये कि क्या चीता डॉट पी के इज़ इट ओनली फोकसिंग ऑन टीयर वन फूड मार्केट्स या कोई भी, इसके ऊपर सर आप प्लीज़ हमें गाइडेंस दें. चीते का यू नो फर्स्ट फूड हमने रेस्टोरेंट्स को किया, वी आर केटरिंग होम कुक्स नाउ. अब हम अपना हेल्दी ईटिंग का सेक्शन बना रहे हैं, अब बेकरीज ऐड करने लगे हैं, ऑफिस मील प्लान्स हम करने लगे हैं, होम मील प्लान्स करने लगे हैं कि यू कैन ऑर्डर, मतलब आप पूरे महीने का अपना मील प्लान कस्टमाइज़ करके ऑर्डर करके उसको हम चीते टिफ़िन के नाम से मार्केट कर रहे हैं. सो आप वो अपना मील प्लान बना लें. उसमें वी आर वर्किंग विद होम कुक्स कि जी यू नो नॉट नेसेसरली बिग रेस्टोरेंट्स, किसी ने कोई भी छोटा सा सेटअप घर पर है वो यू नो दिन के व्हाटएवर 5-10 मील्स जितने भी बनाना चाहे वो बना के यू नो हम उनको भी लिस्ट कर देते हैं. बहुत से लोगों को कभी कभार घर का खाने का दिल करता है तो हम उसका भी सेक्शन है. सो वी आर केटरिंग, मतलब यू नो एवरेज जो फूड आइटम है मतलब 150 रुपये से लेके यू नो 10,000 रुपये तक. तो सर वो सवाल आपने बड़ा अच्छा हमें गाइड किया कि आपके पास बहुत सारे डिफरेंट आइटम्स हैं, बट सर एक बंदा है या एक खातून है जो कि बड़ी अच्छी कुक है अपनी लोकल एरिया में, हाउ आर यू गोइंग टू कनेक्ट विद दोस पीपल या वो आपसे कैसे कनेक्ट करें? यू नो हमारी वेबसाइट पर जाके जो जिस ई मेल भेज दें info@cheetah.pk के ऊपर, तो यू नो वी आर वेरी रिस्पॉन्सिव. तो ये ठीक है, सो वेबसाइट पर भी जगह है जहाँ पर वो जाके अपने आप को रजिस्टर करा सकते हैं. उसके बाद यू नो गेम तो उसके बाद शुरू होती है. सो यू नो जब हमें लोग इस तरह मिलते हैं हम थोड़ा सा यू नो पहला हम स्टेप करते हैं कि हम खुद ऑर्डर करते हैं या खुद जाके टेस्ट करते हैं कि यार हाउ गुड और बैड इज़ इट, एंड देन यू नो इफ वी सी पोटेंशियल. अब उसमें बड़ी चीज़ें होती है, प्राइसिंग एक एलिमेंट है, उसकी प्रेजेंटेशन एक एलिमेंट है, उसका टेस्ट एक एलिमेंट है, उसकी क्वान्टिटीज़ एक एलिमेंट है, यू नो उसका हेल्थ फैक्टर क्या है, यू नो वो सारा. तो वो इफ इट इज़ समथिंग दैट वी फील जो कि मार्केट में काम करेगा तो फिर हम यू नो उसके पीछे हम भी मार्केटिंग करने को तैयार हैं. मतलब यू नो वी आर विलिंग टू स्पेंड अ लॉट ऑफ मनी ऑन मार्केटिंग दैट पर्सन्स फूड या दैट रेस्टोरेंट्स फूड एज लॉन्ग एज यू नो हमें मार्केट से उसका रिस्पॉन्स आता रहेगा, हम उसको यू नो प्रमोट करते रहेंगे. सर, हमने ना एक साल पहले एक कैनेडियन कंपनी है जो फूड मार्केट में थी, तो उसका एक बड़ा इंटरेस्टिंग स्टैट्स आपसे शेयर करता हूँ एंड प्लीज़ डू गाइड अस कि पाकिस्तान में क्या है. उन्होंने कहा कि जी व्हेन यू एक्चुअली गो इनटू द फूड इंडस्ट्री, वो भी ये करते थे कि खाना नहीं बनाते थे, दे वर द मीडियम टीयर मार्केट्स. वो कहते हैं कि जी एटलीस्ट 45% ऑफ पीपल एक्चुअली स्टार्टेड एंजॉइंग न्यू फूड्स. ठीक है, पाकिस्तान, सो वी नीड टू कंपेयर दैट. वो दो बातें कर रहे थे, एक तो ये थे कि जब आपके पास एक बड़ा प्लेटफॉर्म है तो बहुत सारे ऐसे लोग थे जो शायद चाइनीज़ खाते थे, अब क्योंकि उनको ऑनलाइन मिल रहा है जी वेजिटेरियन या थाई, तो दे स्टार्टेड गोइंग इनटू दैट मार्केट एज वेल. सो नोइंग दो स्टैट्स कि देयर इज अ 45% इंक्रीज ऑफ पीपल हु लव फूड बट देयर गोइंग इनटू डिफरेंट निश मार्केट्स, क्या पाकिस्तान में आपने कैसे देखा कि जो हलवा खाने वाला है वो हलवा ही खाता रहेगा या वो चावल
travel or different चीज़ों के ऊपर भी आप focus करेंगे? It's become very interesting, right? इसमें एक बड़ा element play होता है deals का, ठीक है जी, अब किसी किसी चीज़ को हमने promote करना है तो सबसे आसान तरीका बेचने का है, उसको उस पर discount लगा दो, उसको इतना affordable कर दो कि बंदा कि यार मैं try तो करूँगी, है क्या चीज़ इतना सस्ता मिल रहा है. So वो एक बड़ा element play करता है. So you know, लोगों से अगर आपने trial generate करानी है, so you have to थोड़ा सा आपको उनको कोई incentive देना पड़ता है. So you know, अब वही लोग हैं जो कि मतलब there are people जो कि रोज़ बस दफ्तर में lunch time पे बिरयानी आती है, ठीक है जी, अब उनको कहना कि यार आज बिरयानी को जाए आज पास्ता ट्राई कर लें. सो उसके लिए यू नो ये चीते टिफ़िन का मील प्लान है जिसपे मील्स रिपीट नहीं होते ड्यूरिंग द वीक. सो वो जो बिरयानी खाने वाला है उसी प्राइस में या उससे भी सस्ती प्राइस में आपको 5 meals डिफरेंट वैरायटी के, एक दिन सब्जी, एक दिन दाल, एक दिन चाइनीज़, एक दिन इटालियन, किसी दिन पिज्ज़ा, किसी दिन बर्गर, यू नो किसी दिन साग, किसी दिन मकई की रोटी, यू नो इस तरह की चीज़ें मिक्सअप करके जो हम देते हैं, तो वो उससे फिर यू नो लोगों का पैलेट भी डाइवर्सिफाई होता है, उससे लोगों की अवेयरनेस भी बढ़ती है. और जो जो आपने बात की ना कि लोग एक्सपेरिमेंट करने को अब तैयार हैं कि यार देयर समथिंग दैट दे ट्रस्ट, कि जी ठीक है यार ना हुआ अच्छा तो चलो कुछ और कर लूँगा, नो बिग डील, तो इस तरह की चीज़ें. अभी रिसेंटली क्या हुआ जी कि जहाँ पे मेरे बच्चे पढ़ते हैं वहाँ पे हमने ये देखा कि जी देयर इज़ अ ह्यूज डिफरेंस इन टर्म्स ऑफ द क्वालिटी ऑफ द शेप एंड फॉर्म ऑफ किड्स. फॉर एन एग्जांपल स्टैट्स किया मैंने, एक उनको कहा कि लेट्स एक्चुअली लुक एट द डेटा, क्योंकि आई एम अ डेटा साइंटिस्ट, आई लव लुकिंग एट द डेटा. उसमें अहमद साहब ये हुआ कि जी 25% ऑफ किड्स, एंड दिस कुड बी डिफरेंट फ्रॉम डिफरेंट रीजन्स, 25% ऑफ द किड्स आर एक्चुअली ओबीस, ठीक है, 15% ऑफ देम एक्चुअली हैव लो कोलेस्ट्रॉल इनटेक, 25% एक्चुअली हैव वेरी वीक इम्यून सिस्टम्स, के उनके घर में भी वो सब्जियां नहीं पक रही, सारी चीज़ें नहीं पक रही. तो ये डेटा हमने उनको दिखाया और कहा कि जी आप अपने कैफेटेरिया में भी तो वो मील्स डालने शुरू कर दें कि जो 20 लोग हैं दे शुडंट बी गोइंग फॉर चिप्स एंड बर्गर्स एवरी सिंगल टाइम. तो ये डेटा तो हमें ये बता रहा है कि पेरेंट्स आर ऑल्सो बिकमिंग कॉन्शियस कि उनके जो बच्चे हैं जब स्कूलों में जाते हैं तो किसी को अगर शुगर है या किसी को यू नो विटामिन्स की कमी है तो देन द डाइट शुड बी कोरिलेटिंग टू देयर एलिमेंट्स. इसके ऊपर अहमद साहब आपने कोई फोकस किया? सो नाउ वी आर स्टार्टिंग अ हेल्थ सेक्शन, ठीक है. अब हेल्थ सेक्शन में जो सबसे आसान तरीका होता है वो जी कैलोरीज लिख दो. कैलोरीज इज नॉट द ओनली मेजर, ठीक है ना. आपका जैसे आपने कहा ना डाइट में 10,000 और चीज़ें होती हैं, उसमें आयरन कॉन्टेंट, प्रोटीन कॉन्टेंट, कार्बोहाइड्रेट कॉन्टेंट, फैट कॉन्टेंट, इसमें वाइटमिन कौन कौन सी जा रही है इस फूड में और कौन कौन से न्यूट्रियट्स हैं, कोलेस्ट्रॉल के लेवल्स क्या है. सो हमारा जो हेल्थ फूड सेक्शन है उसमें जो जो मेन्यू आइटम्स होंगे उसके अंदर एक तो पूरा डिस्क्रिप्शन कि क्या है इसकी प्रिपरेशन टेक्निक, एंड देन उसका न्यूट्रिएंट कंटेंट, ठीक है ना. एंड देन ऑब्वियसली देयर बी लॉट्स ऑफ अवेयरनेस एंड यू नो डिज़ाइन योर ओन मील, टॉक टू एन एक्सपर्ट, वो सारा कुछ कर करा के, ताकि यू नो कि अब यू नो ओवर द लास्ट ईयर पाकिस्तान में हेल्थ का थोड़ा सा एक यू नो क्रेज़ चला है. जिम्स बहुत ज़्यादा खुल गए हैं, फिटनेस टेक्निक्स चेंज हो गई हैं, लोग थोड़ा सा ना जो एटलीस्ट जो कैटेगरी ए कहलाती है वो यू नो टुवर्ड्स हेल्दियर ईटिंग, एटलीस्ट अंडरस्टैंडिंग के व्हाट इज़ हेल्दी, उसकी तरफ ज़रा ज़्यादा आना शुरू हो गया. सो वी थॉट कि यार बाकी मैसेज को दिया, बट द आइडियाज़ कि इसको अफोर्डेबल कैसे करना है, ठीक है जी. जो अमीर लोग हैं जो कि यू नो ये जो केटो डाइट है या ये जो कस्टमाइज मील प्लान्स हैं, दीज कॉस्ट 70,000-80,000 to 100,000 रुपीज़ अ मंथ, करेक्ट, ठीक है जी. इसमें एटकिंसन, हाँ एटकिंस और ये सारा केटो, ये सारा कुछ यू नो. सो नाउ आर हमारा चैलेंज ये है कि यार हमने न्यूट्रिशन उनको वही प्रोवाइड करनी है, इन्फॉर्मेशन सारी देनी है, बट वी हैव टू मेक इट एट एन अफोर्डेबल लेवल. एक एवरेज मील की कॉस्ट जो है वो 250 रुपये से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, राइट. सो वेदर इट्स हेल्दी, मतलब अगर हेल्दी है तो और सस्ता होना चाहिए, राइट. उसमें तेल नहीं डला तो उसमें कॉस्ट बढ़ चुकी है. सब्जियाँ हैं, सब्जियाँ तो गोश्त से ज़्यादा यू नो सस्ती होती है. सो द आइडिया इज़ कि हेल्दी फूड सम हाउ इज़ मच मोर एक्सपेंसिव दैन यू नो अनहेल्दी फूड. सो अब हम अपनी जो अगेन जो ये हेल्थ सेक्शन बना रहे हैं उसके अंदर न्यूट्रिएंट्स इंफॉर्मेशन, कैलोरी इंफॉर्मेशन, एंड देन मोस्ट इंपॉर्टेंटली द प्राइस पॉइंट, कि यार इट शुड बी एट अ प्राइस वेयर एवरी वन कैन अफोर्ड इट, और सिर्फ ये यू नो एक लग्जरी आइटम ना रह जाए. सर हमारे पास ना विद इन द ग्रुप ऑफ बिजनेस प्लस जायका टीवी भी है और जायका टेलीविजन के अलावा हमारे वेबसाइट भी है, उसका डेटा बड़ा इंटरेस्टिंग है. सर वो डेटा ये कहता है कि एटलीस्ट 27% ऑफ पीपल जो कि फूड के बारे में बातें करते हैं वो ज़्यादातर
इवेंट बेस्ड हैं, या बर्थडे की होगी, ईद होगी, सो इट्स नॉट अ रूटीन सिनेरियो. हमने अपना जो डेटा है वो ये कहते हैं कि जी इट्स ऑल अबाउट इवेंट्स, या ट्रिगरिंग होती है आपकी सीजनल फूड्स के ऊपर, लाइक मैंगोज हो गया तो मैंगो की चीज़ें हो गई. तो सर आपका डेटा क्या कहता है कि इज़ इट मोर, जो अभी तक आपने डेटा इकट्ठा किया है और आपके कस्टमर्स भी हैं, इज़ इट रियली इवेंट ड्रिवन, इज इट फूड ड्रिवन, या आपको भी वो कंसिस्टेंसी मिल रही है एक इंसान की जो कि कंटिन्यूएशन पे डिफरेंट मील्स को खा रहा है? नहीं नहीं, देयर इज अ लॉट ऑफ कंसिस्टेंसी. द डिफरेंस जो हमें नज़र आता है ना, बिकॉज हम तो ऑर्डर आउट बेसिकली ईट आउट की रिप्लेसमेंट है, तो ऑब्वियसली वीकेंड्स पे ऑर्डर फ्लो ज़्यादा होता है, डिनर के वक्त ऑर्डर फ्लो ज़्यादा होता है, लेकिन ड्यूरिंग द वीक यू नो 10% का यू नो मार्जिन होता है. इट्स वेरी वेरी कंसिस्टेंट थ्रू आउट द वीक, यू नो. ऑब्वियसली मील टाइम्स पे पीक आती है और डिनर टाइम पे पीक आती है ओवर लंच. तो ये है थोड़ा सा, ब्रेकफास्ट लोग सबसे कम ऑर्डर आउट करते हैं. इट्स जस्ट द वे इट इज. जस्ट टू गिव यू इंटरेस्टिंग स्टैट्स, वी डू कंसल्टेंसी वर्क फॉर एन ऑप्थमोलॉजिस्ट इन पाकिस्तान. तो उसकी जो सेल्स हैं वो एक्सपोनेंशियली इंक्रीज करते हैं बिफोर वेडिंग्स. और जब हमने देखा कि क्यों, तो उसकी वजह यह है कि जब हमारी जो लड़की हैं, जब उनकी शादी होती है, एक चीज़ होती है वो कलर्ड लेंजेज ही हमने लगाने हैं, तो उसका पीक बहुत आ जाता है. तो आपके फूड इंडस्ट्री में सर कोई ऐसा है ट्रेंड आपने देखा है? जब आप लोगों को बाहर जाने से रोक देते हैं, जैसे धरना कर दिया आपने, पेट्रोल खत्म कर दिया, तो लोग फिर घर बैठ के खाना ऑर्डर कर देते हैं. सो ये हमने दराज में भी देखा, केमू में भी देखा, और अब चीते में भी देख रहे हैं कि जिस दिन मोबाइल नेटवर्क्स बंद होते हैं उस दिन हमारे ऑर्डर्स बढ़ जाते हैं. ठीक है जी, जिस दिन यू नो सड़कों पर रश ज़्यादा होता है, कोई क्रिकेट मैच हो, उस दिन ऑर्डर्स बढ़ जाते हैं, कुछ लोग बैठ के यू नो क्या करें, अब यू नो जा तो सकते नहीं, सड़कें बंद हैं, रोड, तो यू नो वो फिर बैठ के ऑर्डर करते हैं. सो इस तरह की चीज़ें अब ऑब्वियसली, बट इतनी इसमें फूड में एटलीस्ट इतनी सीजनैलिटी नहीं है जितनी बाकी चीज़ों में होती है. सो दैट इज़ वन ऑफ द रीजंस कि हमने फूड से स्टार्ट किया, बिकॉज इट्स वेरी वेरी कंसिस्टेंट ऑल ईयर राउंड. लाइक सेड, थोड़ा सा वीकेंड, थोड़ा सा कोई स्पेशल ओकेजन हो गई, कोई छुट्टी आ गई, ईद पे कोई नहीं ऑर्डर करता. बड़ी ईद पे नोबडी ऑर्डर्स आउट. ठीक है, ऑब्वियसली राइट, क्योंकि आपकी बड़ी ईद पे सबके घर में खाना ही तो पकता है, तो वो क्यों कोई बाहर से मंगवाएगा, राइट? सो यू नो थोड़ा सा उल्टा चलता है कि जी जब लोग शादियों पे जाते हैं तो शादी पे खाना खाते हैं, फिर वो नहीं मंगवाते हैं. सो बट अदर देन दैट इट्स फेयरली कंसिस्टेंट. सर हियर इज एन इंटरेस्टिंग क्वेश्चन दैट्स बीन पोस्ट, एंड वो ये है कि सर आपका जो 24 आवर्स है उसमें, इफ़ यू कुड एक्चुअली जस्ट गिव अस अ गैंट चार्ट के जी 24 आवर्स में सबसे ज़्यादा पीक वॉल्यूम्स क्या लेट नाइट खानों का आता है, सुबह का? 7 to 10 PM. अच्छा, दैट्स योर पीक. दैट इज एंड peak. अगर आप थोड़ा सा हमें गाइड कर दें फ्रॉम अ मार्केट स्टैंड पॉइंट, 7 to 10 इज व्हाट, 30%, 40%, 60% ऑफ द एंटायर 24 आवर्स? इट्स अबाउट 30%. इट्स अबाउट 30%, या दैट्स प्रीटी हाई. हां, दैट इज योर मेन मील टाइम ना, एंड देन द सेकंड पीक जो है वो होती है अराउंड 12:30 to 2. या ग्रेट सर, एक सवाल बड़ा इंटरेस्टिंग है, सवाल उनका है, ज़ुबान मेरी है. वो ये कहते हैं कि जी जब लाइफ साइकिल की आप बात करते हैं, तो अगर आप हमें गाइडेंस दे दें फ्रॉम के सपोज देयर 100 people जो चीते पे अब आ गए हैं, हाउ मेनी पीपल विल बिकम योर लॉयल कस्टमर्स फॉर लाइफ? फॉर एग्जांपल आप थ्रेशोल्ड रख लेते हैं कि 75% लोग जो हैं अब ये वाले जो है ना ये अब खाएंगे हमसे ही, वो क्या परसेंटेज है वो गाइड करें? दिस इज इंटरेस्टिंग, राइट? सो राइट नाउ जो हमें डेटा जो इनिशियल जो आया है वो है कि अबाउट 50% बिकम लॉयल कस्टमर्स. ठीक है जी, जो बाकी 50 हैं उसको हम चर्न कहते हैं, वो चर्न करना शुरू कर जाते हैं. सो देन इट टेक्स अ वाइल फॉर अस टू ब्रिंग दम बैक. अगर आप इसमें और डीप जाना चाहें तो 30% तो लॉकडाउन होते हैं राइट फ्रॉम द बिगिनिंग, अनदर 20% बिकम फेयरली रेगुलर, पर जो आखिरी 50% रह जाता है उसको हमें यू नो वापस लाने के लिए कुछ ना कुछ. वो कहीं ऐसा तो नहीं कि कोई धरना हो तो सड़कें बंद हो तो वो 50% वापस आ जाए? बस उनको कुछ ना कुछ देना ही पड़ता है कि जी क्या उनको कोई फ्री मील दे दें, या उनको कोई डिस्काउंट दे दें, या यू नो उनकी लॉयल्टी थोड़ी सी बाय करनी पड़ती है. सर एक चीज़, सॉरी बहुत सारे सवाल हैं बिकॉज पीपल आर वेरी एक्साइटेड. ऐसा होता नहीं है कि दरासा के जो को फाउंडर वो आए एंड दे एक्चुअली गिव अ लॉट ऑफ टाइम, सो अ लॉट ऑफ पीपल आर रियली इंटरेस्टेड इन लुकिंग एट द मॉडल. वो एक सवाल सर अभी ये आया है कि व्हाट इज़ द ओवरऑल परसेंटेज ऑफ रॉन्ग प्लेसमेंट्स ऑफ ऑर्डर्स? वो क्या 5% है, 10% है? आपने जो अभी देखा कि जी मंगवाया कुछ और आया कुछ, वो कितना परसेंटेज है? मतलब गलतियाँ जो मतलब नहीं, गलतियाँ तो बड़ी कम होती हैं, मतलब यू नो इट्स अबाउट लेस देन 5%. अच्छा, दैट्स नॉट वेरी. एंड सो उसका रूट कॉज क्या होता है? क्या रूट कॉज इज द एब्सेंस ऑफ टेक्नोलॉजी.
ठीक है जी. अब हमारे तो आप प्लेटफॉर्म पे आए, आपने यू नो लिस्ट में से पिक किया चिकन बर्गर, वो कार्ट पे ऐड हो गया. अच्छा, अब हमने जब रेस्टोरेंट पे ऑर्डर प्लेस करना होता है तो वो फ़ोन पे करना होता है, ठीक है जी. अब वो पढ़ने में एक प्रॉब्लम होती है, वहाँ पे सुनने में उसने क्या लिखा है, उसने वेटर को क्या बताया है, ठीक है जी. वो दैट इज़ वेयर द चेन ब्रेक्स. तो अब हमारा प्लान ये है कि जी जो रेस्टोरेंट या जो भी हमारे वेंडर्स हैं दे हैव टू स्टार्ट यूजिंग टेक्नोलॉजी एज वेल, ठीक है जी, कि हम इलेक्ट्रॉनिकली उनको ऑर्डर दें, उनके पास भी कोई लिखत पड़े तो सुनने में जो गलती, बोलने में कोई गलती ना हो, कोई स्पेशल इंस्ट्रक्शंस है, जैसे यू नो एक स्टैंडर्ड चीज़ होती है किसी को अनियंस नहीं चाहिए बर्गर में, ठीक है जी. तो उसने बोल दिया, उसने नहीं लिखा, या उसने भी लिखा, शेफ के पास भी कोई पर्ची आई जिसकी हैंड राइटिंग नहीं पढ़ी गई. सो यू नो इस तरह की चीज़ें. सो हम चाह रहे हैं कि हर चीज़ इलेक्ट्रॉनिकली हो, हम इलेक्ट्रॉनिकली उसके पास जाए, फ्रंट डेस्क से किचन में इलेक्ट्रॉनिकली जाए और वो शेफ़ भी उसको देखे. सो यू नो गलतियों का चांस एलिमिनेट होता है व्हेन यू स्टार्ट यूजिंग टेक्नोलॉजी. ग्रेट नाज़रीन, अब हम ब्रेक लेते हैं, उसके बाद हम फिर सीखेंगे कि जी टेक्नोलॉजी के क्या फ़ायदे हैं और बाकी जो सवाल हैं वो सर से पूछेंगे ब्रेक के बाद. जी वेलकम बैक सर. अब बड़ी इंटरेस्टिंग सवाल अब लड़कियां पूछ रही हैं, वो कह रही हैं कि जी अब तो जहेज में भी जो है ना जी वो चीता डॉट पीके का कोई पैकेज दें क्योंकि हम अपने मियों के लिए खाना नहीं बना सकते. तो इज़ दैट समवेयर दैट यू आर गोइंग टू गो? लेट मी गिव यू सम स्टैट्स सर. बड़ी इंटरेस्टिंग सर, चाइना में एक कंपनी है जो कि इसी तरह काम करती है और वो अब इस लेवल पे कस्टमाइजेशन पे चला गया है कि जो उनके टियर है, आई मीन द टॉप टियर, दैट 20% दैट एक्चुअली गिव्स 80% ऑफ रेवेन्यूज, हम सिर्फ उस निश मार्केट की बात करें सर, वो तो अब उस लेवल पे चले गए कि जी हमें जो आलू है वो इस लेवल का चाहिए, जो प्याज है वो इस तरह की क्वालिटी का चाहिए, हमने जो उसमें मीट डाला है वो इस तरह का है. तो सर इज दैट समथिंग दैट यू कैन परसीव पाकिस्तान गोइंग इनटू? यार एब्सोल्युटली, यू नो एक बड़ी फनी, आपने जहाँ से बात शुरू की, एक हमारे कस्टमर आए, उन्होंने ऑनलाइन ऑर्डर किया, उन्होंने जी ये चीते टिफ़िन का मील प्लान ऑर्डर किया. तो जी वो और उन्होंने फिर हेल्पलाइन ने जब उनको कॉल किया कंफर्म करने के लिए तो कहते हैं कि जी मेरी दो बीवियाँ हैं, ठीक है जी, और ये मैंने इसलिए लगवाया ताकि यू नो एक दिन मुझे दोनों ने खाना नहीं पैक करके दिया लंच पे, तो मैं उनको दिखाना चाहता हूँ कि जी अगर वो ना करेंगी तो मेरे पास उनकी रिप्लेसमेंट है और मैं खाना यू नो मैं उन पर डिपेंडेंट नहीं हूँ. तो कहते हैं जी अगले दिन से अब मेरे पास कहता है अब मेरे पास तीन मील्स आते हैं, दोनों बीवियाँ एक एक देती हैं और एक चीते टिफ़िन का आता है. मैं कहा जी ये भी ठीक है. बट एनीवे, ये जो आप कस्टमाइजेशन की बात कर रहे हैं, स्टैंडर्डाइजेशन की बात कर रहे हैं, अल्टीमेटली जो है ना, मतलब दिस इज़ वेयर इट इज़ ऑल हेडेड, ठीक है जी. ये जो फास्ट फूड चेन्स हैं इनकी सक्सेस इनका क्वालिटी ऑफ फूड नहीं है, इनकी कंसिस्टेंसी है. मतलब नॉट दैट मैं किसी ब्रांड को बुरा कहना चाहूँगा या बट यू नो इनका यही है कि एवरी टाइम यू गो आपको एक ही चीज़ मिलेगी, राइट. और यही यू नो ये कस्टमर्स को बहुत अट्रैक्ट करती है. सो इसी तरह ये जो हाई क्वालिटी मेंटेन करना है, एंड गेम यही है कि जी स्टैंडर्डाइज्ड किचन हो, हर बंदे के पास एक ही तरह का किचन हो, ठीक है ना, वहाँ पे एक ही टूल्स हो, एक ही यूटेंसिल्स हो, एक ही साइजिंग हो, ताकि यू नो जो चीज़ प्रिपेयर हो वो और वो भी यू नो टू अ वेरी हाई स्टैंडर्ड हो. सो गेम तो यही है अल्टीमेटली. मैं पिछले दिनों आर्टिकल पढ़ रहा था अमेरिका में अब क्या हो गया है, अमेरिका में को वर्किंग किचन्स आ गए हैं. बेसिकली लोग यू नो बड़े बड़े किचन्स बना के ये शेफ्स को कहते हैं कि जी बजाय इसके कि आप अपने किचन्स में बनाएं, आप यहाँ आके यूज़ करें, आपको रॉ मटेरियल भी हम प्रोवाइड करते हैं, यू विल गेट द एडवांटेज कि जी आप शायद दिन के 2 किलो प्याज या 2 किलो टमाटर यूज़ करें. यहाँ पर 50 बंदा आता है, यहाँ की डिमांड 200 है, ठीक है. सो 200 किलो पे जो आपको वॉल्यूम प्राइसिंग मिलेगी, जो आपको सोर्सिंग अपॉर्चुनिटीज़ मिलेंगी, वो आप इंडिविजुअल्स के पास नहीं है. सो दिस इज़ मैं पढ़ के काफ़ी इंस्पायर हुआ था ना, आज लाइक कि पाकिस्तान में भी इस तरह का कुछ स्टार्ट करना चाहिए वे यू कैन हैव दीज यू नो बिग किचन्स और यू नो प्रेपरेशन यूनिट्स जहाँ के सोर्सिंग भी फूड की रॉ मटेरियल की सारी आपके पास हो और लोग आए वो अपना मज़े का खाना बनाए. लंच जिसने लंच टाइम पे आके करना है वो लंच टाइम पे पिज्ज़ा बना रहा है, जिसने लंच टाइम पे आके यू नो खाउसवे बनाना है वो खाउसवे बना रहा है, एंड यू नो वहाँ से सारा डिलीवर और फुलफिलमेंट उसको सारी चीते कर रही है. नाज़रीन यू नो बीइंग अ पाकिस्तानी आई एम वेरी प्राउड टू एक्चुअली मीट पीपल जो पाकिस्तान के बारे में ना सिर्फ सोचते भी हैं मगर करते भी हैं. सर मैं आपके इजाज़त से एक बात बताना चाहता हूँ कि अहमद साहब शो से पहले मुझे कहते हैं, मैंने पूछता रहा कि डायनामिक्स क्या हैं चीते के, तो उन्होंने कहा जी आए मेरे साथ चलें.
और फिर ये रेस्टोरेंट्स में मुझे लेके गए और क्वालिटी खुद भी चेक करते हैं. और मुझे ये बात बड़ी अच्छी लगी कि बीइंग द सीईओ ही इज़ एक्चुअली लुकिंग एट द वैल्यू प्रोपोजिशन के जी जहाँ से मेरे कस्टमर्स जो हैं वो खाना मंगवाते हैं क्या वो वाकई अच्छी जगह है या नहीं है, और वहाँ जाके खुद जाते हैं, ये नहीं बताते कि जी मैं किससे आया हूँ, बट वो वहाँ बैठ के जो उनके डिशेज़ हैं वो खाते हैं और देखते हैं और उसकी वैल्यू प्रोपोजिशन बनाते हैं कि वाकई ये चीज़ है. और जहाँ पे आप सर बता रहे थे कि क्वालिटी कॉम्प्रोमाइज़ है वो आप फिर उसको रेटिंग्स में और उनको फीडबैक भी देते हैं. तो दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट सर. इसके ऊपर ये इट वॉज़ वेरी नाइस कि आप वो लेके गए हमें साइकिल से मिलाया. हाउ मेनी परसेंटेज ऑफ वेरियंसिस डू यू सी इस लाइफ साइकिल में कि आपने देखा कि जी क्वालिटी वो नहीं है जो चीता चाहती है? सर मसला पता क्या होता है, ये एक इट्स अ वेरी ट्रिकी प्रोडक्ट लाइन. ठीक है जी, इसमें आज जो बर्गर बनाए और अगर आप कल बनाएंगे उसमें भी फ़र्क आना शुरू हो जाता है. मीट कहाँ से सोर्स किया है, अब अगर ब्रेड यू नो लिटरली 2 मिनट ओवन में ज़्यादा देर रह गई है, सो इट्स ये डिफ़िकल्ट बिजनेस है. तो वेरियंसेस यू नो शेफ़ चेंज हो गया है, मतलब किसी दिन यू नो कोई सब्ज़ी है वो ज़्यादा यू नो राइप हो गई है, सो इस तरह की चीज़ें जो है ना बहुत सी चीज़ें इसको इफ़ेक्ट करती हैं. सो इसलिए वेरियंसेस यू नो आर एक्सपेक्टेड. ठीक है, तो उसमें मुझे उस पर फ़र्क नहीं पड़ता. बट मुझे जो होता है ना कि एक एटीट्यूड होता है कि जी अगर मैं कहूँ कि यार ये आज आपका खाना उस लेवल का नहीं है जो पहले था और मैं पॉइंट आउट करूँ कि ये चीज़ है, तो उनका रिस्पॉन्स क्या होता है? ठीक है जी, अगर तो वो कहेंगे नहीं जी बस ये तो ऐसे ही होता है ये वो, सो दैट मीन्स कि यार उनका कस्टमर सेंट्रिक एटीट्यूड नहीं है. ठीक है, और वो हम यू नो अप्रिशिएट नहीं करते, बिकॉज हमारे लिए तो कस्टमर सबसे इंपॉर्टेंट है. सो इसीलिए यू नो उनको सिर्फ ये समझाना कि यार देखो नुकसान हो जाएगा, पूरा हो जाएगा, अगर कस्टमर रहेगा तो कल हम उसे फिर से पैसे कमा लेंगे, अगर कस्टमर नाराज़ हो गया तो आज के दिन तुमने पैसे कमा लिए लेकिन उसके बाद हमें नहीं मिलेंगे. राइट, तो वो जो नहीं सुनते थे वो बतख जो कि सोने का अंडा देती है उसको एक ही दफ़ा आप मार सकते हैं, तो वो जो है ना कस्टमर तो हम उसको उस तरह कंसिडर करते हैं कि यार उससे ना नाराज़ नहीं करना. ठीक है, कुछ ना कुछ हो जाता है, गलती ऊपर नीचे इंसान है, मतलब नेचर है, बहुत चीज़ें गलत हो सकती हैं. सो उसको मद्देनज़र रखते हुए ना व्हाट वी ट्राई टू डू इज़ कि यार ठीक है वेरियंसेस हो जाए लेकिन उसको एक्सेप्ट करें, ओन करें, माफ़ी मांग लें. ठीक है, फिर भी नाराज़ होता है, हफ्ते बाद माफ़ी मांग लें, फिर भी नाराज़ होता है, महीने बाद माफ़ी मांग लें, कभी तो मतलब उसका दिल सॉफ्ट होगा, नहीं तो पैरों में गिर जाएगा कि यार भाई यार बस बस कर दे यार, इतनी देर में तो मतलब यू नो इंडिया मान जाएगा. सो यू नो थिंग्स लाइक दैट. सो वही बात है, द कंसिस्टेंसी जो है वो कॉम्प्रोमाइज़ हमेशा ही होगी, नेचर ऑफ द गेम ऐसा है, मतलब यू नो बट अल्हम्दुलिल्लाह लोगों का आप कस्टमर्स की तरफ यू नो एटीट्यूड इस तरह का है कि जी अगर कोई कंप्लेन करे तो यू नो कह जी ठीक है आपको रिप्लेस कर देते हैं, आपके बिल में नहीं डालते यू नो. बट मकसद कभी भी ये नहीं होता कि यार आप कि मुफ्त खाना खाएं या कुछ इस तरह, उनको होता है कि यार यू नो ना करें, मतलब यू नो कि क्वालिटी मेंटेन रखें. सो दैट इज़ हाउ वी लुक एट इट. सर डेटा एनालिसिस में देखता हूँ 13% अब लोगों को आप मनवा लेते हैं ओवरऑल इन जनरल, बाकी जो 50-60% है वो चले जाते हैं एंड इट टेक्स टू मैनी रीटरेशंस. मैं आपको सर स्टैट्स बता देता हूँ, आप तो दराज में भी रहें सर. एक प्रोडक्ट की जो लाइफ साइकिल है कि अगर एक इंसान खुश नहीं है एक प्रोडक्ट से तो आप 2-4 times, 10 times तक तो आप मना, सो इट्स अ 1-10 ratio 10 times तक तो वो मान लेते हैं. मगर सर खाने के मामले में जहाँ पे वो नहीं माना वो आपकी माफ़ी तक भी नहीं आए, तो कितनी दफ़ा आपको टच करना पड़ता है टू मेक हिम अनदर वैल्यूड कस्टमर? सब ये देखना कि अब नाराज़गी किस बात हुई है, या तो खाने से नाराज़ हुआ है या हमारी सर्विस से नाराज़ हुआ है. सर्विस के ऊपर मनाना ज़रा आसान होता है. ठीक है जी, कहना कि यार सर्विस के ऊपर क्या नाराज़ हुआ होगा कि जी लेट हो गया है या ठंडा खाना पहुंचा है या ऑर्डर गलत पहुंच गया है. सो इस तरह की चीज़ें मनाना ज़रा आसान होता है, बट किसी को कन्विंस करना कि यार ये इस बंदे को खाना नहीं पकाना आता लेकिन अब इसको पकाना आ गया है, वो एक यू नो बहुत डिफ़िकल्ट प्रोपोजिशन है. तो हम फिर उसमें भी फिर चेंज कर लेते हैं कि यार आपको यहाँ का नहीं अच्छा लगा, आपको बर्गर खाने का दिल था, आपको यहाँ का नहीं पसंद है, आप ये बर्गर ट्राई करें. ठीक है ना, सो वो देन यू हैव टू नेविगेट दैट. ठीक है जी, और फिर आप कहें कि जी आपको डिलीवरी क्या या जो भी चार्जेस हैं या जो भी, अगर आप डिलीवरी से नाराज़ हैं तो आप यू नो डोंट वरी अबाउट दैट, ट्राई इट. ठीक है, इफ़ यू आर सेटिस्फाइड देन वी विल टॉक अगेन. तो वही बात है कि उनको मनाना का फिर यू नो
minte tarle aur karne padte hain. Sir, one last question before we actually close out, and that is nothing to do with food. This is actually more so ke sir, 5 saal pehle I had the pleasure of meeting with you and you were talking about multi-million business models in Pakistan. Aaj aap khane ki baat kar rahe hain, to sir, people like you, inshallah, I'm sure ke 3 saal baad main milunga, to you'll be talking about another industry. People like you actually create dynasties all around. So sir, what drives you to actually create volumes and keep you going? Wo kya cheez hai sir? Sir, dekhiye, hubbe watni se I think start karna chahiye. Hamari generation ya hamare jo peers hain, मतलब अगर मैं अपने दोस्त देखूं या अपने बहन भाई भी देखूं तो सारे बाहर हैं, ठीक है जी. एंड यू नो माशाल्लाह ये जो पाकिस्तान का ब्रेन ड्रेन है, ये इस पर मुल्क का काफ़ी नुकसान हुआ है. तो अब हम लोग जो यू नो बाय चॉइस वापस आए हैं, ठीक है ना, नौकरियां भी थी, बाहर अपॉर्चुनिटीज़ भी थी, बट यू नो वेयर हेयर बिकॉज यू नो वी वॉन्ट मेक अ डिफरेंस. ऑफ कोर्स वी लव द लाइफ स्टाइल. पाकिस्तान में जो एक शशका है यहाँ पर लाइफ स्टाइल का, वो कहीं नहीं आपको मिलता. सो एक तो वो है, बट द मोर इम्पॉर्टेंट थिंग इज़ कि यहाँ पे जो कि मैं बात करता हूँ इकोसिस्टम की, एक दफ़ा हमने इकोसिस्टम बना लिया ना विच इज़ एंटरप्रेन्योर फ्रेंडली, विच इज़ यू नो कंड्यूसिव टू इन्वेस्टमेंट, विच इज़ कंड्यूसिव टू न्यू आइडियाज़, उसके बाद फिर कोई देर इज़ नो स्टॉपिंग इट, ठीक है. सो हमारा तो एम यू नो रोज़ को जो हमें ड्राइव करता है वो यही है कि यार ये इकोसिस्टम कैसे बनाए. अभी यू नो मैं थोड़ी देर पहले बैठा हुआ था कुछ प्रोफेसर्स के साथ, तो वो कहते हैं कि जी हमारे जो बिज़नेस ग्रेजुएट्स हैं उनका दिमाग एंटरप्रेन्योरशिप की तरफ नहीं आता. तो मैंने कहा यार दिस इज़ सो काउंटर इंट्यूटिव. एवरी वन शुड यू नो देयर फर्स्ट प्रायोरिटी शुड बी टू स्टार्ट समथिंग ऑफ देयर ओन. फिर ठीक है जो बेचारा नहीं कर सकता वो जाके नौकरियाँ ढूंढे. वर्किंग फॉर योरसेल्फ इज़ यू नो वन ऑफ द बिगेस्ट लग्जरीज दैट वन कैन हैव. लेकिन यहाँ पे माइंडसेट यू नो उल्टा है. और मतलब यू नो लोगों को पूरी दुनिया में प्राइवेट सेक्टर पसंद आता है, हमें यहाँ पे गवर्नमेंट सेक्टर पसंद आता है बिकॉज ऑफ ईज, राइट. सो बहरहाल सो दिस इज़ द थिंग दैट यू नो दैट आई लुक एट कि यार यहाँ पे हाउ कैन वी बिल्ड द इकोसिस्टम, हाउ कैन वी बिल्ड अ मार्केट कि यहाँ पे लोग इन्वेस्टमेंट्स भी करें, न्यू आइडियाज़ भी आए, टेक्नोलॉजी भी आए. एंड मोस्ट इम्पॉर्टेंटली ये जो हमारी इतनी ब्रिलियंट मैन पावर है जो कि वी लूज टू यू नो इंटरनेशनल मार्केट्स, इसको नॉट ओनली डू दे नॉट गो बट इफ दे गो दे शुड कम बैक. बिल्कुल सही कहा अहमद साहब. रियली इट वॉज एन ऑनर हैविंग यू हेयर. नाज़रीन, मैंने सर से काफ़ी कुछ सीखा, बट द थ्री मेन एलिमेंट्स दैट वी ऑल नीड टू फोकस ऑन आर थ्री. नंबर वन इज़ फुलफिलमेंट. जब भी आप ई कॉमर्स में जाते हैं तो फुलफिलमेंट का जो पैरामीटर है उसको प्लीज़ वजन में रखिए, उसका लाइफ साइकिल को अंडरस्टैंड करिए. एंड द सेकेंड पार्ट इज़ ट्राई टू गो इन टू बिजनेसिस जहाँ पर रेपुटेशन है, उसमें आपका कॉस्ट भी बचती है, वहाँ पर आपके प्रॉफिट मार्जिन भी ज़्यादा होते हैं. एंड द थर्ड इंपॉर्टेंट पार्ट जो सर कह रहे हैं कि कस्टमर फोकस इंतहाई ज़रूरी है. गलती कर लो, माफ़ी मांग लो, ट्राई टू विन द कस्टमर बैक. सो दीज आर द थ्री थिंग्स दैट वी हैव लर्नड. थैंक यू वंस अगेन अहमद साहब, एंड डू लुक फॉरवर्ड टू एक्चुअली हैविंग यू अगेन बिकॉज टॉपिक्स अभी भी हमारे बहुत सारे हैं. थैंक यू पाकिस्तान.